अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज मैंने बनाया था स्टीम रोस्ट और साथ में वेजिटेबल्स थी जो भी मतलब हमारे घर में पसंद की जाती हैं। कॉर्न थे, पोटैटोज़ थे और देख रहे हैं आप ग्रीन चिलीज़ और प्याज वगैरह। इसकी रेसिपी तो मैं नहीं रिकॉर्ड कर पाई, लेकिन यकीन मानिए ये इतना मज़े का बना था कि बहुत जल्दी मैं आप लोगों के साथ इसकी रेसिपी भी शेयर करूँगी। इसको मैंने मैरिनेट करके ऐसे कवर करके रख दिया था एक दिन पहले। उसके बाद मैंने इसको नेक्स्ट डे ओवन में बेक किया 2 घंटे के लिए, और यकीन माने ये इतना मज़े का बना था कि मतलब मज़ा आ गया था खा के। इसीलिए मैं बहुत जल्दी इसकी रेसिपी भी आप सबके साथ शेयर करूँगी। और अभी मैं सोच रही हूँ कि आहिस्ता आहिस्ता से वीडियोस अपलोड करना शुरू कर दूँ, क्योंकि मैं पहले चले गई थी पाकिस्तान और वापस आई हूँ, तो अब फिर आहिस्ता आहिस्ता अपनी रूटीन में आ रही हूँ। तो इंशाल्लाह आप सबके साथ वीडियो शेयर करती रहूँगी।